धूप से तोता और उसका बच्चा पसीने से भीग जाते हैं और तोता दूर तालाब में पानी पीने जाता है। तभी तोता तालाब में गिर जाता है और डूबने लगता है। फिर यह छोटा तोता ढूंढते हुए आता है और तोता को बचाने की कोशिश करता है, लेकिन नहीं बचा पाता तो तोता अपने पापा को कॉल करके बुलाता है और तोता रस्सी लेकर आता है। फिर तोता को रस्सी से बांधकर पानी से बाहर निकालता है और तोता का जान बचा लेता है। लेकिन यह छोटा तोता रोने लगता है क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।